अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं हाफ़िज़ नदीम अब्बास और आप देख रहे हैं छंगा मंगा का जंगल यूट्यूब चैनल। इस वक्त आपको जंगल के अंदर कौवों के बोलने की बहुत ज़्यादा आवाज़ सुनाई दे रही होगी। मैं खामोश होता हूँ, आप आवाज़ को महसूस करें। जी, आपने महसूस किया कि कौवों की आवाज़ क्यों आ रही है? क्योंकि मेरे हाथ के अंदर ये मोबाइल है और मैंने जिस अंदाज़ से पकड़ा हुआ है, कौवे समझ रहे हैं कि ये कोई शिकारी है जो शिकार करने के लिए आया है, लेकिन नहीं, हम तो सिर्फ जंगल की वीडियो बनाते हैं और आपको दिखाते हैं कि छंगा मंगा का जंगल अंदर से कैसा है। तो इन कौवों को बेचारों को क्या पता कि ये भाई तो जंगल की वीडियो बनाने के लिए आए हैं, हमारा शिकार करने के लिए नहीं आए। वो परेशान हो गए हैं। जितने भी परिंदे हैं यहाँ पे, वो हमें देख के थोड़ा सा परेशान हो गए हैं कि ये हाथ में मोबाइल पकड़ के वो तो पिस्तौल समझ रहे हैं या कुछ और चीज़ समझ रहे हैं, लेकिन हम उनके लिए ये छंगा मंगा का जंगल जो है वो दिखा रहे हैं और साथ उनकी आवाज़ लोगों को सुना रहे हैं कि छंगा मंगा जंगल कितना प्यारा है, कितना खूबसूरत है। तो आएँ इन कौवों की आवाज़ के ऊपर भी थोड़ा सा गौर करें और साथ साथ हम देखते हैं कि छंगा मंगा का जंगल इस तरफ से कैसा है, कैसे मनाजर हैं, कितना खूबसूरत है। दरख्त बहुत ज़्यादा लगे हुए हैं, दरख्तों की मिकदार जो है वो बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे जब आप आते हैं तो दरख्त आपको हर तरफ, क्योंकि जंगल है और जंगल के अंदर दरख्त ना हो तो फिर जंगल कैसा। और दरख्त भी यहाँ पे बड़े बड़े हैं, छोटे दरख्त नहीं है, बड़े बड़े दरख्त हैं, लंबे लंबे दरख्त हैं। अगर थोड़ा सा घुमा के मैं कैमरा आपको दिखाऊं तो ये देखें, आखिर तक ये सारे के सारे जो है ना दरख्त यहाँ पे मौजूद हैं। हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और आपको दिखाएंगे कि छंगा मंगा जंगल इस तरफ से कैसा है। यहाँ पे कुछ लोग हैं जो दरख्तों से पत्ते वगैरह काट रहे हैं, ठीक है, और साथ साथ वो अपने मवेशियों के लिए चारा जो है वो लेने के लिए आए हुए हैं। यहाँ पे कुछ लोग मौजूद हैं, ये देखें। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ तो ये देखें, चारा उन्होंने नीचे बना के रखा हुआ है, ये देखें उन्होंने लगाई हुई है। इसी तरह से ये आगे भी उन्होंने इसी तरह से वो चारे को इकट्ठा कर रहे हैं और चारा बना रहे हैं। क्योंकि छंगा मंगा जंगल के अंदर लोगों को सबसे बड़ा जो बेनिफिट है वो यही है कि यहाँ पे लोग जो है उन्होंने मवेशी पाले हुए हैं और जंगल से वो उनके लिए चारा लेके जाते हैं। अगर किसी ने बकरियाँ रखी हुई हैं, भेड़ें रखी हुई हैं, यानी कि जो जानवर रखे हुए हैं, उनके लिए जंगल के अंदर से बआसानी उनको चारा जो है ना वो मिल जाता है। तो वो जंगल के अंदर आते हैं और मेहनत करते हैं, मेहनतकश लोग हैं। जंगल के अंदर आके वो फिर यहाँ से चारा लेके जाते हैं अपने मवेशियों के लिए और उनके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद चारा होता है, क्योंकि ये कुदरती तौर पे उगा होता है, बगैर किसी खाद के, बगैर किसी स्प्रे के। ये जो है जंगल के अंदर ये चारा उगता है, तो ये जानवरों के लिए बड़ा मुफीद होता है, बड़ा आला होता है। और दूसरे नंबर पे कि जानवर के दूध जो होता है उसकी मिकदार को ये बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो इसलिए लोग जो हैं वो आपको जंगल के अंदर अक्सर नज़र आएंगे जो कि चारा लेते हुए, काटते हुए। तो वो लोग जो होते हैं, कुछ लोग मजबूरी में भी आते हैं, रेशम के कीड़े जिन्होंने पाले होते हैं तो वो उनके लिए दरख्तों के पत्ते लेके जाते हैं। तो लोगों का जंगल के अंदर अक्सर नज़र आ जाना ये उनकी मजबूरी भी होती है कि मजबूरी की वजह से यहाँ पे लोग आते हैं और यहाँ से आके वो पत्ते लेके जाते हैं और चारा वगैरह लेके जाता है। हम अपनी वीडियो के अंदर आगे आपको दिखाते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ के, अगर कोई हमें आदमी या कोई औरत नज़र आ गई। यहाँ पे सिर्फ नौजवान ही नहीं बल्कि बच्चे भी और औरतें जो है ना वो भी यहाँ पे आती हैं और यहाँ से फिर वो चारा वगैरह लेके जाते हैं अपने मवेशियों के लिए। जंगल के अंदर मैं घूम फिर रहा हूँ, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग मौजूद हैं जो यहाँ पे लकड़ियाँ बना रहे हैं और यहाँ पे चारा जो है वो भी काट रहे हैं। और कुछ लोग हैं जो टूर जिससे कहते हैं कि पार्क की सैर करने के लिए आए थे और अपनी वो गाड़ी को किसी तरीके से वो जंगल के अंदर लेके आए हैं और जंगल के अंदर वो दाखिल होके यहाँ पे पार्टी भी कर रहे हैं। हम उनके पास से गुजर के आए हैं, हमने उनकी तरफ कैमरा नहीं किया ताकि वो अजीब ना समझे। तो ये है वो सड़क जिसे लोग इस्तेमाल करते हैं और इसके ऊपर गाड़ी वगैरह भी लेके आ जाते हैं
और जो भी जंगल के अंदर अगर आता है हुकूमत वालों की इजाज़त के साथ, यानी कि गार्ड्स या उनकी इजाज़त लेके जंगल के अंदर अगर आते हैं तो वो फिर जंगल को देख लेते हैं, एंजॉय करते हैं। और ये पास पास तक रहते हैं, दूर तक जंगल के अंदर लोग नहीं जाते, क्योंकि जो अनजान बंदा होता है वो जब जंगल के अंदर आता है तो उससे एक खौफ सा भी होता है, दिल के अंदर डर होता है, तो इसलिए वो दूर तक नहीं जाते। वो सिर्फ पास पास जंगल के अंदर रह के तो वो जंगल को देखते हैं, एंजॉय करते हैं। ये देखें, ये एक गाड़ी है, यहाँ पे लोग आए हुए हैं, यहाँ पे वो एंजॉय कर रहे हैं। हम इस तरफ नहीं, हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, तो आगे इंशाल्लाह हम आपको वीडियो में दिखाएंगे कि छंगमंगा जंगल कैसा है। इस वक्त मैं इसलिए ज़्यादा गुफ्तगू नहीं कर रहा क्योंकि लोग जो हैं वो परेशान हो जाते हैं, ठीक है, कि ये पता नहीं क्यों वीडियो बना रहे हैं। कुछ लोग जो हैं लकड़ियाँ भी काट रहे हैं, और हम अगर वीडियो बनाते हैं तो फिर उनको खौफ होता है, टेंशन होती है कहीं हमारी वीडियो जो है वो उसे किसी जगह पे इस्तेमाल ना किया जाए। तो क्योंकि ये अनलीगल काम होते हैं कि लकड़ियों को काटना, तो फिर जो लोग होते हैं वो थोड़ा सा घबराते हैं। तो हम वापस चलते हैं और इंशाल्लाह आपके लिए ना किसी और जगह से आपको दिखाएंगे कि छंगमंगा जंगल कैसा है। आज तो छंगमंगा जंगल के अंदर आए हैं और आपको छोटी सी वीडियो बना के दिखाई है कि छंगमंगा जंगल के अंदर अगर आप आते हैं तो इस तरह के रास्ते भी बने हुए हैं। ये देखें गौर से, ये इस तरह के रास्ते बने हुए हैं। ये गार्ड्स ने वैसे अपने लिए बनाए हैं। गार्ड जो है वो इन रास्तों पे आते हैं, लोगों को देखते हैं कौन लोग हैं जो जंगल के अंदर गलत एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। तो इन लोग जो हैं फिर भी वो जंगल के अंदर आते हैं, जंगल को एंजॉय करते हैं, तो बैठते हैं। और दूसरे नंबर पे यहाँ पे लोग जो है वो आके जंगल को नुकसान भी पहुँचाते हैं। मैंने अपनी हर वीडियो के अंदर लोगों को बताया है कि आप जंगल के अंदर आएँ, जंगल को एंजॉय करें, जंगल को देखें, लेकिन जंगल को नुकसान ना पहुँचाएँ, क्योंकि ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। तो इसकी कदर किया करें, इसकी कदर करनी चाहिए। अल्लाह ताला अगर कोई नेमत देता है ना इंसान को, तो इंसान को चाहिए कि अल्लाह की उस दी हुई नेमत की कदर करें। अगर वो कदर नहीं करेगा तो अल्लाह ताला फिर ये नेमत छीन लेता है। तो ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा जंगल दिया हुआ है, और ये जंगल जो है पाकिस्तान का सरमाया है। इसे ज़ाया ना किया जाए, इसे नुकसान ना पहुँचाया जाए। तो इंशाल्लाह हम आपके लिए और वीडियो लेके आएँगे, आपको दिखाएँगे कि छंगमंगा जंगल अंदर से कैसा है। हमारी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें।